तो गाइस ये मेरा रॉयल इनफील्ड 350 रिबॉन मॉडल है, क्लासिक 350। और ये आप देख सकते हैं कितना चला हुआ है। और इतना में ही आपका जो चेन का आवाज़ है वो मेरे को थोड़ा इरिटेट करने लगा है, क्योंकि जब भी मैं चलाता हूँ उसको कुछ चेन से कुछ आवाज़ें आती हैं कि खड़ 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 करके, पता नहीं ये कौन सा किसका आवाज़ है, लेकिन जब भी मैं चलाता हूँ इसको रोड पर सर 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 करके आवाज़ आता है। तो गाइस आपको किसी को पता है कि इसका इशू क्या है और क्या सॉल्यूशन है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। हालांकि मैं अगर इसको ऐसे ही देखता हूँ तो ठीक ही चल रहा है, बस चेन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं लग रहा है मेरे को, क्योंकि चेन का जो अभी मैंने ग्रीसिंग किया है तो काफ़ी अच्छा ही कंडीशन में है। लेकिन पता नहीं आवाज़ आती है जब चलाता हूँ रोड पर। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।